हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छा हूँ। तो दोस्तों, मैं पहुँच गया हूँ उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर, और भुवनेश्वर से 80 किलोमीटर दूर कोणार्क का सूर्य मंदिर। दोस्तों, बहुत ही फेमस मंदिर है कोणार्क का सूर्य मंदिर, जिसे ब्लैक पगोडा के नाम से भी जाना जाता है। ये मंदिर 13वीं शताब्दी में या 1250 ईसा पूर्व बना था, जो उड़ीसा के पुरी ज़िले में स्थित है। इसे सूर्यदेव के रथ के आकार में बनाया गया था। इस मंदिर को, इसका निर्माण